एक दिन आसमान में काले बादल छाए और झमाझम बारिश शुरू हो गई। नन्हे पौधे खुशी से झूम उठे क्योंकि पानी से उनकी प्यास बुझ रही थी। कभी कभी मुश्किलें हमें डराने नहीं बल्कि अंदर से मजबूत बनाने आती हैं। जैसे सूखे पेड़ को नया जीवन मिल जाता है, वैसे ही हर चुनौती हमारे लिए एक नया अवसर होती है। इसलिए जब भी जीवन में कठिनाइयों की बौछार हो तो घबराएं नहीं बल्कि मुस्कुराकर आगे बढ़ें। हर छोटी कोशिश एक दिन बड़ा फल जरूर देती है। बच्चों, हमेशा याद रखो कि मेहनत कभी बेकार नहीं जाती और हर बारिश के बाद एक सुंदर इंद्रधनुष जरूर खिलता है।